आए इतनी धूल मिट्टी थी, इतनी धूल मिट्टी थी, हमारा जो फेस है वो बिल्कुल ऐसा हो चुका है, बिल्कुल बेकार। हमने फ्री का पाउडर इतना पोता है पूछिए मत, हमें कोई पाउडर पोतने की अब जरूरत नहीं रही, हमने इतना पाउडर पूछ लिया है बहुत है। बे यार हम लोग जा रहे हैं बाइक से, इस बाइक से मैं जाऊंगी और शिवानी मेरे पीछे। पता नहीं यार, अब ये गई है कुछ लेने के लिए, इसको लग रही थी तो वो लेने गई है कुछ। तो क्या लेके आए हो आप? पनीर चिली पटेटो खाने? अच्छा 80 खाने? भूख लग रही है तेरे को? खाने तू खाएगी? तो कुरकुरे ले ले खाने चिली पटेटो। टाइम लगेगा ना, बन जाएंगे, एकदम बन जाएंगे यार। चल टाइम लगेगा उसे आने में, अभी उसको टाइम लगेगा आने में। एक फ्रेंड और आ रही है हमारी, हम जा रहे हैं बाइक से एंड बाइक चलाएगी ये। टाइम लगेगा सर, फिर हाफ में मैं बाइक हमारी स्प्लेंडर ये भी किसी से ली हुई है। और हम यहाँ पे खाने के लिए रुके हैं, यहाँ का व्यू, कोई लोकेशन अच्छी है यार फोटो क्लिक करने के लिए। मैं ब्लॉग बना रही हूँ अभी। ये देखिए बाइक, पीछे को गिर कर आएंगे, नहीं गिरेंगे। खींचे फोटो खींचे। ऊपर की लोकेशन देखने के लिए, क्योंकि यहाँ की लोकेशन तो काफी औसम है, आप देख सकते हैं यार कितना अच्छा है। नहीं आराम से यार, आराम से चल, पहले हम जा रहे हैं ऊपर। यार ये रेस्टोरेंट कैसा है, वो ऊपर जा रहे हैं इसमें। हम पहली बार आए हैं यहाँ पे और यहाँ की लोकेशन और हम कभी सोच नहीं, पत्थर पड़े हुए हैं। सच में यहाँ की लोकेशन काफी औसम है। तो कैसा लग रहा है आपको यहाँ पे आके? बहुत अच्छा। यार सच में यार दिस इज वेरी ऑसम प्लेस। ऐसा लग रहा है अब हम यहाँ से जा रहे हैं नीचे की तरफ। काफी अच्छा है ये रेस्टोरेंट। अब मैं यहाँ पे ना फोटो लूंगी 2-3 अपने काफी प्यारे प्यारे, वो उसको इंस्टाग्राम पे पोस्ट करने हैं। अभी हमने वीडियो बना चुके हैं, हम लोग ब्लॉग्स बना लिया है हमने यहाँ की लोकेशन का। काफी अच्छा है। देखिए जो बाइक है ऐसे लग रही है जैसे रियल है। अंदर में कितने प्यारे साइकिल टाइप के इसमें पौधे लगा रखे हैं इन लोगों ने। और ये जैसे कि बैठ जाते हैं ना ऊपर ऐसे, कोई सी भी ले ले। और ये झूला है, इसमें काफ़ी अच्छा लगेगा। अब ये झूलने लगी।
करता तो मैं यहीं रह लूँ, मेरा मन ऐसा करता है कि मैं यहीं रह लूँ। अब मेरा जो दिल है वो करता है कि मैं पहाड़ों में ही रह लूँ। और मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है यहाँ पे, बहुत अच्छी फीलिंग आती है मुझे यहाँ पे। कमर थोड़ी तो जैसे कि देखिए शिवानी और मैं पहुँच चुके हैं मंदिर, और ये भागती हुई जा रही है। अभी ये भागती हुई जाएगी, बट क्या होगा, थोड़ी देर में थक जाएगी। देखिए अभी तो भागती हुई जा रही है, कोई बात नहीं। हाँ अब हो गई ना इसकी बैटरी लो, बेचारी अब थक गई है ये। देख अब इसको फीलिंग। नारियल अब हम यहाँ पे फोड़ेंगे नारियल, तो हम निकाल रहे हैं नारियल। अब इसमें से नारियल निकालते हैं हम। तो यहाँ पे जो नारियल होता है वो वहाँ एक ही बार में फोड़ना होता है, पानी है इसमें, है ना। तो शिवानी सुनो, एक बार में ही फोड़ेंगे। तो मैंने तो स्टार्ट कर दिया है। फूट गया, फूट तो गया है, फूट गया है, मेरा तो हो गया, मैंने तो फोड़ दिया। शिवानी गड़ी है एंड मेरा तो फूट गया है, यहाँ पे रख दिया है मैंने। पर यार ये पता नहीं अलग क्यों नहीं हो रहा है। ओ नो नो, अबे यार हो जा अलग, हो जा। शिवानी ने 1 2 3 बार फोड़ा, ये तो अलग ही नहीं हो रहा यार, क्या है ये। हो जा अलग यार, हो जा। चलो हो गया, चलो अब इसको, अब मैं भागने लगी हूँ। देखो जल्दी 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 पहुँच गए मंदिर पे। सिद्धवली जय हो सिद्धवली, हम पहुँच चुके हैं। अब ये लगेगी मैडम लाइन में। चलिए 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 चलो। अब ये कुछ मांग रही है, चुन्नी बांध रही है। कितनी मन्नत मांग रही है? ये भगवान मैं फेमस हो जाऊं। घर बनाने के लिए तो बांधे एक घाट। मैंने कहा बस एक ही मन्नत मांगनी है, मेरा बहुत बड़ा मेरा घर बन जाए, मेरा हस्बैंड अच्छा हो, वो किसी लड़की के चक्कर में ना पड़े। मैंने मांग, मैं भी मांग। यार कितनी गिटा बंदेगी, कितनी मन्नत मांगेगी यार। ओ नो, अब हमने प्रसाद चढ़ा चुके हैं हम लोग। हमने प्रसाद वगैरह चढ़ा दिया, अब हम नीचे जा रहे हैं जल्दी से फास्ट से, क्योंकि हमें जल्दी जा जाके यहाँ पे क्लिक करने हैं फोटो, और फिर उसके बाद हमें फाइनली निकलना है दूसरी जगह के लिए। ये मांग रही है विश, देखिए गाय माता से कुछ मांग रही है। चलिए तो हम निकल चुके हैं वहाँ से, आगे जाएंगे। तो बाइक चलाने में बहुत प्रॉब्लम होती है मुझे। इधर सब लग रहा था यार, पाओ कितना अच्छा लग रहा है यहाँ पे, एकदम बिल्कुल अच्छा व्यू आ रहा है, और मुझे काफ़ी अच्छी फीलिंग्स आ रही है यहाँ पे। काफ़ी औसम है, और देखिए हम काफ़ी स्पीड में जा रहे हैं यहाँ से, क्योंकि मैं तेज जा रहा हूँ, क्योंकि के आसपास तो हमें जाना ही है थोड़ी दूर। तो मतलब देखिए यहाँ पे पानी भरा हुआ है, तो काफ़ी अच्छा है वैसे तो। और यहाँ पे आके तो मुझे बहुत ज़्यादा सुकून मिलता है, शांति मिलती है यार, मेरे को बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है। तो जैसे कि ये जो आप देखो साइड से एक झरना आएगा यार अचानक से, और उस झरने को देख के इतना प्यारा लगता है ना, मेरे को इतना अच्छा लगता है, आप सोच नहीं सकते यार। मुझे बहुत पसंद है, मुझे नेचर में ना सबसे ज़्यादा बेस्ट पसंद है पहाड़। मैं चाहती हूँ कि मैं ऋषिकेश में रहूँ। नेक्स्ट ईयर 12th हो जाएगा मेरा, जैसे इस बार मेरा 12th है, और 12th होने के बाद मैं शायद वहीं शिफ्ट होने वाली हूँ, क्योंकि मुझे वहाँ पर बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है यार। और मैं फिर अपने ब्लॉग्स बनाऊँगी, तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट करते रहो सबके साथ, बस मुझे सपोर्ट करो। मैं चाहती हूँ कि मेरे 1 मिलियन यूट्यूब पे सब्सक्राइबर हो, और मैं भी सौरभ जोशी जो है, सौरभ जोशी मेरा जो ब्लॉग्स बनाता है, मुझे उनकी तरह बनना है सेम, जैसे वो ब्लॉग्स बनाते हैं। मैं भी चाहती हूँ कि मैं भी उनकी तरह ब्लॉग्स बनाऊँ गाइस, क्योंकि
मुझे काफ़ी अच्छा लगता है और उनसे मैंने काफ़ी बहुत कुछ सीखा है। मैंने अपनी लाइफ में उनसे काफ़ी चीज़ें सीखी हैं कि कुछ भी बोले कोई, उनको भी पहले बोलता होगा। मुझे भी काफ़ी लोग रोकने की कोशिश करते हैं कि ब्लॉग्स बनाती है, रील्स बनाती है। एंड देन मेरा आज गाना भी रिलीज़ होने वाला है 5 बजे। वाह, तो गाइस हो चुका है। बट एक्चुअली ऐसी बात है कि जो लोग होते हैं वो काफ़ी गलत होते हैं, गलत बोलते हैं। बट मेरे को कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि दुनिया मेरे बारे में क्या बोल रही है, क्योंकि मुझे पता है कि मैं कैसी हूँ कैसी नहीं हूँ, और मेरा नेचर सबको अधिक से ज़्यादा पता है। और लोग जो होते हैं वो सबको बदनाम करते हैं यार, मेरे को भी नहीं। बट मुझे जब मैं सक्सेस हो जाऊँगी ना, तब मैं सबको दिखाऊँगी कि हाँ सक्सेस हो सकते हैं। और बाकी मैं अपने बलबूते पे सक्सेस होंगी, क्योंकि मेरा जो सारी मेहनत होगी इसमें सिर्फ मेरी होगी। एक दो फ्रेंड्स हैं मेरे जो मेरे को उस चीज़ में सपोर्ट करते हैं। एंड मेरा एक बेस्ट फ्रेंड है, वो तो मुझे सपोर्ट करता ही करता है, हर चीज़ में सपोर्ट करता है। कुछ भी हो जाए वो मुझे हर चीज़ में सपोर्ट करता है। और उसका नाम बता देती हूँ। मुझे हर चीज़ में सपोर्ट करता है। मेरा जो फ्रेंड है वो है परीक्षित, हर चीज़ में सपोर्ट करता है। देन मुझे ब्लॉग्स बनाने के लिए भी कभी कभी मैं साइड हो जाती हूँ। तो देन वो मोटिवेशन जो चाहिए होता है, जो तुम्हारे साथ एक बंदा होता है, फिर एक फ्रेंड होता है, एक भाई होता है, एक बहन होता है, जैसे भी आप मानते हो। तब आप कोई भी आपकी लाइफ में हो सकता है। मेरी लाइफ में जो है वो मेरा एक फ्रेंड है जो कि मुझे हर चीज़ में सपोर्ट करता है, छोटी से लेकर बड़ी बात में। अगर मैं गलत हूँ तो मुझे वहाँ पर रोकता है, अगर मैं सही हूँ तो रोकता है। और एक और है जो मेरी हेल्प करता है, जो मतलब मैं कभी कभी परेशान हो जाती हूँ तो मतलब ब्लॉग्स नहीं बनाऊँगी तो कहता है ऐसे मत करना, ब्लॉग बनाना मत छोड़ना, फैमिली को बनाओ। उसका नाम है हैप्पी राजपूत यार, वो भी मुझे बहुत ज़्यादा सपोर्ट करता है। 3-4 बंदे मेरी लाइफ में ऐसे हैं जो मुझे हमेशा सपोर्ट करते हैं, जैसे कि एक प्रतिबन हो गया, प्रतिबन भी मुझे सपोर्ट करता है। काफ़ी सारे लोग हैं जो मुझे सपोर्ट करते हैं इस चीज़ को लेके। बट मेरी जो फैमिली है उसमें से उसमें फैमिली सपोर्ट बहुत कम मिला हुआ है मुझे। बट जैसे ही मैं अपने कुछ इनकम स्टार्ट हो जाएगी मेरी, या फिर कुछ भी स्टार्ट हो जाएगा, जिस दिन भी मैं उठ गई उस दिन सबको समझ में आ जाएगा कि हाँ मैं फॉर्सली बहुत मेहनत करती हूँ उस चीज़ के लिए। बट लोग जो है काफ़ी गलत कमेंट पास करते हैं, दैम बहुत कुछ बोलते हैं, कोई बात नहीं, पर मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मैं ऑल टाइम अपने चैनल पे स्माइल रखती हूँ। ऐसा कुछ नहीं है कि मुझे बुरा नहीं लगता। बहुत ज़्यादा मजा आ रहा है फाइनली, मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है यहाँ पे आके। तो गाइस मैं कभी कभी बहुत ज़्यादा सैड हो जाती हूँ और मेरा भी मन करता है कि हाँ इन चीज़ों को बंद कर देना चाहिए, कुछ नहीं रखा है इन चीज़ों में। जब फैमिली से सुनते हैं ना कि ये है वो है, तो मेरे को खुद भी लगता है कि हाँ इन चीज़ों में मुझे बंद कर देना चाहिए, अब बहुत हो गया। बट एक होते हैं ना जो फ्रेंड्स होते हैं, जो मेरा फ्रेंड सर्कल है, वो बोलता है कि नहीं यार बिल्कुल नहीं, क्यों करना है, तुम्हें आगे सक्सेस होना है, तुम्हारी लाइफ है, तुम किसी की सुन के क्यों चलते हो, तुम्हें सक्सेस होना है, तुम खुद मेहनत करो ना। और काफ़ी अच्छा लगता है मुझे जब वो बोलते हैं कि तुम्हें खुद को सक्सेस होना है, तुम्हें दूसरे से क्या मतलब, कोई कुछ भी कहता फिर तुम्हें खुद सक्सेस होना है ना। तो ये जो लोकेशन है यहाँ पे हमारी बहुत ज़्यादा फोटो, हाँ ऐसे करो, हाँ फोटो वाली यहाँ पे आके बहुत ज़्यादा फोटो लेनी है आते हुए, कितना बताते हुए बहुत ज़्यादा फोटो लेनी है यहाँ पे। डैम देखिए काफ़ी अच्छा व्यू है, देख सकते हो आप आसमान में ट्रक जा रहा है, अब इसके आगे से हम गुजरेंगे। ये एक भाई स्कूटी से गुजरे, तो देखो अभी बहुत ज़्यादा दूर है, अभी हमें बहुत ज़्यादा दूर जाना है, आगे जाना है। पहाड़ देखिए गाइस कितना अच्छा लग रहा है, नीचे पानी देखिए, पानी कितना पानी तो ऐसे चल रहा है बहुत प्यारा। मन कर रहा है कि मैं भी नदी में जाके यहाँ पे नहा लूँ, 3-4 फोटो वगैरह ले लूँ, तो काफ़ी अच्छा लग रहा है मुझे। मैं तो एंजॉय कर रही हूँ काफ़ी। देखिए अब हम यहाँ से निकल चुके हैं, बहुत ज़्यादा पेड़ पौधे हैं यहाँ पे। ऐसा लग रहा है बिल्कुल पास हो जैसे।
क्या व्यू है यहाँ का। फाइनली हम पेड़ों में पहुंच चुके हैं। Take the next right. Continue on National Highway 534 for 5 kilometers. Turn right onto National Highway 534. In 500 meters, turn right. In 400 meters, turn right onto Dubarda Patiala Road.
for 1